नमस्ते गाइस, मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप सबका स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है MH47। सो गाइस, आज का जो ये व्लॉग है उसमें हम लोग रिपेयर करने वाले हैं मेरे क्लासिक 350 की सीट। तो मैं आपको दिखाता हूँ क्या हालत है मेरे बाइक की, और उसके बाद आपको शॉप का एड्रेस भी दूँगा और फिर दिखाऊँगा कैसे रिपेयर करते हैं। तो बने रहिए मेरे चैनल के साथ। चलिए शुरू करते हैं। गाइस, आप देख सकते हो ये वीडियो में कि सीट की हालत ये देखिए। सीट उखड़ गई है यहाँ से। इसका पूरा जो है ये लेदर के ऊपर से ये ऊपर से निकल गया है। इसके अंदर का फोम दिख रहा है। तो ये टोटल कंडीशन है। तो चलिए चलते हैं शॉप में। इस साइड का तो ठीक लग रहा है, बट अभी खोल के सोच रहा था इसकी थोड़ी सी और फोमिंग कराऊं, इसमें थोड़ा सा और फोम ऐड कराऊं। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। शॉप में चलते हैं और चालू करते हैं काम। सो गाइस, हम लोग पहुंच चुके हैं शॉप पे फाइनली, और शॉप का नाम है स्टार सीट्स। लास्ट टाइम भी मैंने आपको बताया था शॉप के बारे में। लास्ट टाइम भी मैंने मेरा जो काम है यहीं से कराया था। तो भाई ने काम चालू कर दिया है सीट खोलना। और अब देखेंगे बारिश के मौसम में ना सीट काफ़ी जाम हो जाती है और उसके जो नट्स है बहुत ही टाइट हो जाते हैं। तो काम तो वैसे चालू हो गया है, चलिए देखते हैं। तो फाइनली सीट खुल चुकी है और देखते हैं ये काम चालू हो गया है। देखिए मेरी गाड़ी पूरी खुल चुकी है। और ये भाई ने काम चालू कर दिया है। सीट के बारे में देखिए, सबसे पहले उसका कवर निकाला जा रहा है और ये भाई कवर निकाल रहे हैं। तो आप देख सकते हो भाई की शॉप स्टार सीट्स में बहुत सारे एक्सेसरीज भी अवेलेबल है। आपको ग्रिप मिल जाएंगे, आपको हेलमेट्स मिल जाएंगे, आपको कवर
कवर, सीट्स के कवर सब मिल जाएंगे और सीट्स भी मिल जाएगी, जैसे कि बकेट सीट वगैरह है बुलेट की, वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन में मैं एड्रेस डाल दूँगा, ज़रूर एक बार विज़िट कीजिए शॉप को। What we do here is go back.
दोस्तों फाइनली सीट रेडी हो गई है मेरी। उसको जो खोल के है उसका पूरा ऊपर का लेदर निकाल के, जो अंदर स्पॉन्ज है उसको पूरा निचोड़ के उसमें से पानी निकाल के, उसके बाद वापस उस पर कमिंग लगा के पूरी चिपका के हो गई है और ये सीट लग चुकी है। आप देख सकते हो लगने का काम जारी चल रहा है अभी। और ये फाइनली सीट लग चुकी है। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, और हाँ अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। तब तक के लिए गुड नाइट।